अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे, देख। रुको जरा, सबर करो। किस कलर की चड्डी पहने हो? बता दो ना। दिल भर दीदी ना भाई दीदी ना। देखा, पढ़ने लिखने की उम्र है और यहाँ चूत मारी जा रही है। बहन चोद। रुक, पकड़ मारो चोद, पकड़ भोसड़ी, पकड़ ले बहन के लौड़े, रुक तेरी बहन, ले मादर चोद, पकड़ बहन के लौड़े, मादर चोद, अभिजीत पता तेरी माँ का। बकचोदी मत कर लौड़े। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े हुए। क्यों रे मादर चोद? ले बेटा। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। रोम रोम भाइयों। एहे, रहा नहीं जाता। तेरी गाड़ मरी है, गाड़ मरी, तेरी गाड़ मरी, तेरी गाड़ मरी। वाह, क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय, इससे तो बहुत मजा आएगा। अबे साले, जो माफ करना, मैं जो तभी माँ के चौदह मामो तेरा बहन के 14 महावीर वाला, तेरा मैया के 14 वाला। मैं हर गोर मिलैया काली मगर छिनार न मिलई में। छोड़ क्या गद्दारी कर दे, तोरी बहन के चुदो गद्दारी कर दे। गड़ुआ हो बेकारे तो न सारे। चलो तेरी बहन का कौन है तू? तेरी बहन की माँ के 14 मामो तेरा बहन के 14 महावीर वाला, तेरा मैया के 14 वाला। रुक, पकड़ मारो चोद, पकड़ भोसड़ी, पकड़ ले बहन के लौड़े, रुक तेरी बहन, ले मादर चोद, पकड़ बहन के लौड़े, मादर चोद, अभिजीत पता तेरी माँ का। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।